Hey, good morning, student. Welcome you all. So today, I'm going to start a new tense. See, the simple future tense. So as you all know that we have already done the present tense or the past tense. So now we'll start the future tense, and we'll see in this video we will see the simple future tense. That is the first type of future tense, or simple future tense, or you can say the future indefinite tense. Alright. So what is future tense? So in this particular video we will see ki where do we use the future indefinite tense, or the structure of this tense, or where we can use this tense, or the sentences like affirmative sentences, you can say the positive also, negative sentences and the interrogative sentences. Alright, so future indefinite tense. So you all know that humne present indefinite tense bhi kiya tha, past indefinite tense bhi kiya tha. Indefinite ka meaning hota hai ki koi cheez jo definite na ho, right? Nishchit na ho, anishchit. Anishchit ko hum indefinite kehte hain, right? So future indefinite tense or the simple future tense ka meaning kya hota hai? Let's see. So the future indefinite tense is used to express an action that has not taken place yet and will take place in the future. Means koi action jo abhi nahi ho raha hai, matlab hum jiske bare mein pehle baat kar rahe hu, but wo action kab hoga? Future mein kisi time par hoga. Ab future mein kab hoga, kis time par hoga? होगा तो किसी न किसी टाइम पर एग्जैक्ट टाइम हमें नहीं पता, और कब होगा, मंडे को होगा, ट्यूसडे को होगा, या आज सपोज 31st है तो फर्स्ट को होगा, सेकंड को होगा, थर्ड को होगा, थर्ड ऑफ सितंबर, मतलब वी डोंट हैव आइडिया अबाउट द एग्जैक्ट टाइम और द ड्यूरेशन. ऑलराइट, दैट्स व्हाई हम इसे क्या कहते हैं, इनडेफिनेट टेंस कहते हैं, या वो प्रेजेंट हो, पास्ट हो और फ्यूचर हो. क्लियर? सी द एग्जाम्पल. For example, Billy will play soccer after 1 hour. So जो Billy है, Billy name है, Billy soccer खेलेगी. Soccer is a sports, football sport होता है ये. So soccer वो जो खेलेगी, अब खेलेगी एक घंटे बाद खेलेगी, right? तो ये जो time बता रहे हैं कि ये जो game है वो कब शुरू होगा, एक घंटे बाद, यानी future का time यहाँ पे clearly given है. ठीक है, future में वो start होगा, बिली खेलना स्टार्ट करेगी सॉकर. देयर इज नो प्लानिंग और इंटेंशन इन द फ्यूचर सेंटेंसेस यूज्ड इन द फ्यूचर इनडेफिनिट टेंस. मींस इस फ्यूचर जो सेंटेंसेस है, इसकी कोई प्लानिंग नहीं है, कोई इंटेंशन नहीं है, दैट्स व्हाई ये क्या है, फ्यूचर इनडेफिनिट टेंस. क्लियर? सो बेसिकली यू कैन से इट इज यूज्ड टू स्टेट सिंपल फ्यूचरिटी that is uncolored future. All right, suppose हम बात करते हैं tomorrow, next day, next week, next month, next year, in a few days, right? तो ये सब क्या indicate करते हैं हमें, simple future tense. All right, so there is a difference between pure future or the colored future. So here the pure future only tells what happened in the future. All right, but the colored future will tell us the willingness, promise, threat or determination. Clear? ये सब चीज़ आपको बहुत अच्छे से define करूँगी. First हम देख लेते हैं कुछ examples future tense. So the first example is Sarah will be a mother. Okay? मतलब Sarah क्या बनने जाएगी, mother, right? तो ये future की हम बात कर रहे हैं. Winter will come again. सर्दी वापस आएगी, तो ये भी हम क्या फ्यूचर की बात कर रहे हैं कि ऐसा वापस होगा इन अ फ्यूचर टाइम. विल जेसिका सी दैट वुमेन इन योर स्कूल. क्या जेसिका इस वुमेन को स्कूल में देखेगी, तो ये भी फ्यूचर के बारे में, कि देखेगी नहीं देखेगी, फ्यूचर के बारे में बात हो रही है. वी विल लिव इन द डिफरेंट सिटी. विल दे लर्न इंग्लिश नेक्स्ट मंथ. क्या वो नेक्स्ट मंथ में इंग्लिश पढ़ेंगे, मतलब ये क्वेश्चन पुट अप कर रहे हैं कि क्या वो ऐसा नेक्स्ट मंथ में करेंगे. विल वी कम टू सी अस इन विंटर. विल ही मेक अ केक ऑन मंडे. ऑलराइट, सो नाउ लेट्स सी
The structure of the simple future tense or the simple indefinite tense. The first structure is the positive sentences, subject plus will or shall plus first form of the verb and the rest of the sentences. Okay, so here we use will or shall. So as you all know, in present tense or in the past tense, we use a different kind of helping verb. But here we use will or shall. So I already taught you that there are so many helping verbs. Means there are two types of helping verb. One is auxiliary verb and the second one is modal verbs. So auxiliary verbs means to. अब auxiliary verbs में आप सब ने पढ़ा था to. Just a second. Okay. To be. To do. And to have. Okay. ये आपने फैमिलीज देखी थी, थ्री टाइप्स देखे थे इन ऑक्सिलरी वर्ब्स. सो टू बी की फैमिली में क्या आता था, हमारे इज एम आर फॉर प्रेजेंट टेंस और वाज वर फॉर पास्ट. ऑलराइट. एंड टू डू की में डू, डिड और डज. एंड टू हैव में हैव, हैज और हैड. ऑलराइट. सो ये तो हो गया हमारे ऑक्सिलरी वर्ब्स. मींस हमने वाज, वर, इज एम आर, डू, डज, डिड, हैव, हैड एंड हैज हमने यूज किया इन सिंपल प्रेजेंट टेंस और द पास्ट टेंस. बट व्हाट अबाउट द फ्यूचर टेंसेस. अब फ्यूचर टेंस क्या हो रहा है, बोल रहा है कि आपने तो सारे हेल्पिंग वर्ब यूज कर लिए, मतलब टू बी फैमिली में से भी आपने हेल्पिंग वर्ब ले लिए, टू डू फैमिली में से भी ले लिए एंड टू हैव ऑल्सो. बट अब मेरे पास क्या बचा, मैं कौन सी फैमिली बोलूँ, मैं किसे लूँ. तो यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब कह रहे हैं कि भाई मेरे पास दो काइंड है. एक तो है ऑक्सिलरी वर्ब जो ऑलरेडी मैं प्रेजेंट और पास्ट को दे चुका हूँ. बट मैंने ऑलरेडी वर्ब्स रखे थे जो किसके लिए रखे थे, फ्यूचर टेंस के लिए, मोडाल्स. सो अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं, मोडाल्स का यूज हो रहा है, जो मोडाल्स हेल्पिंग वर्ब है उसका यूज हो रहा है. बट मोडाल्स यहाँ पे सिर्फ दो ही हेल्पिंग वर्ब यूज हो रही हैं, विल और शेल. सो अब फ्यूचर टेंस भी हैप्पी है, चलो ठीक है, विल शेल तो और कहीं यूज नहीं हो रहा है ना, ना तो प्रेजेंट में ना पास्ट में, क्योंकि उनके पास ऑलरेडी दे हैव सो मेनी हेल्पिंग वर्ब. सो अब विल और शेल किस में यूज होगा, ओनली फ्यूचर टेंस में. ऑलराइट. सो पॉजिटिव सेंटेंसेस क्या है, सब्जेक्ट प्लस विल और शेल प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब. सो हियर आई विल गो टू थाईलैंड, मतलब फ्यूचर में मैं कहाँ जाऊँगा, थाईलैंड में जाऊँगा. अभी फ्यूचर की बात हो रही है. ऑलराइट. सो हम विल और शेल का यूज कर सकते हैं. अब विल और शेल का हम कब कब यूज कर सकते हैं, इसका भी मैं आपको डिफाइन करूंगी. ऐसा नहीं है कि हम विल भी यूज करें या शेल भी यूज करें, कैसे यूज करना है आई विल टेल यू लेटर. ओके. नेक्स्ट सेंटेंस इज मींस द नेगेटिव वन, सब्जेक्ट विल नॉट और वोंट प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब एंड द रेस्ट ऑफ द सेंटेंसेस. सो हियर अब आप देख सकते हैं कि जो हमारा नेगेटिव है, नेगेटिव में मैंने आपको बहुत बार बताया है कि नेगेटिव सेंटेंसेस वी ऑलवेज यूज नॉट विद द हेल्पिंग वर्ब. सो यहाँ पे हमारा हेल्पिंग वर्ब क्या है, विल और शेल. तो विल और शेल के साथ हम नॉट का यूज कर सकते हैं. बट इंस्टेड ऑफ विल नॉट वी यूज वोंट ऑल्सो. ओके. हम वोंट का यूज भी कर सकते हैं. वोंट इज अ शॉर्ट फॉर्म ऑफ will not. All right. And the first form of the verb, remember we always use the first form of the verb in simple future tense. So I will not go to Thailand. Main Thailand nahi jaunga. Clear. So now come to the interrogative one, will shall, will plus subject plus first form of the verb and the rest of the sentences and the question mark. All right. So will you go to the Thailand, then Thailand, then question mark. क्या तुम थाईलैंड जाओगे, तो ये भी क्या है, एक क्वेश्चन, मतलब फ्यूचर में क्या तुम जाओगे या नहीं जाओगे. ऑलराइट. सो ये कुछ नेगेटिव, पॉजिटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंसेस थे फ्यूचर टेंस के. तो रिमेंबर इन फ्यूचर टेंस वी यूज विल और शेल हेल्पिंग वर्ब एंड फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब. क्लियर. मीन्स द मेन वर्ब के साथ हम विल और शेल का यूज करेंगे. ऑलराइट. So now there are some sentences जो आपको easy हो जाएगा to understand this tense. The simple future tense represent an action that has not yet happened. ऐसा action जो अभी नहीं हुआ है,
फ्यूचर में कभी होगा. आई शैल प्ले पॉजिटिव सेंटेंस, आई शैल नॉट प्ले, शैल आई प्ले, मैं खेलूंगा, मैं नहीं खेलूंगा और क्या मैं खेलूंगा. ऑलराइट, सो यू विल प्ले, यू वोंट प्ले, विल यू प्ले, वी शैल प्ले, वी शैल नॉट प्ले, विल वी प्ले, ही विल प्ले, ही वोंट प्ले, शैल ही प्ले, शी विल प्ले, शी वोंट प्ले, विल शी प्ले, इट विल प्ले, इट वोंट प्ले, विल इट बी प्ले, दे विल प्ले, दे वोंट प्ले, विल दे प्ले. सो यहाँ पे अब क्या है, जैसे हमने हैड और डिड का यूज किया था कि वेदर सब्जेक्ट इज सिंगुलर और प्लूरल डजंट मैटर, हम डिड का यूज करना है तो करना है इन द पास्ट टेंस, और हमें हैड का यूज करना है तो करना ही है. इन अ सिमिलर वे यहाँ पर भी हम विल और शैल का यूज कर सकते हैं किसी के साथ भी, चाहे वो हमारा कोई भी हमारे ये जो सेंटेंसेस आई मीन जो भी प्रोनाउंस है, कोई सा भी पर्सन है, फर्स्ट पर्सन हो, सेकंड पर्सन हो, थर्ड पर्सन हो, हम शैल और विल का यूज कर सकते हैं. मीन्स आई के साथ वी, यू, दे, ही, शी, इट, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि हमारा जो सब्जेक्ट है वो फर्स्ट पर्सन में, सेकंड पर्सन में, थर्ड पर्सन में, सिंगुलर है, प्लूरल है, डजंट मैटर. इसके साथ हमेशा क्या लगेगा, शैल और विल का ही यूज होगा. क्लियर? सो नाउ अब हम देखते हैं कि हम शेल का कब यूज करना है और विल का कब यूज करना है. तो अब एक बात ध्यान रखिएगा, जब हम विल का यूज करेंगे तो विल का हम कभी भी यूज कर सकते हैं. मीन्स वी कैन यूज विल विद द फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन, तो यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, विल का हम कभी भी यूज कर सकते हैं. तो विल का तो यहाँ पे कोई इश्यू है ही नहीं. बट शेल, शेल के लिए थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा कि शेल का हम कहाँ कहाँ यूज कर सकते हैं. वैसे तो हम शेल का और विल का यूज कहीं पर भी कर सकते हैं, डजंट मैटर कि हम शेल का यूज कब करना है, विल का यूज कब, किसी के साथ भी आप शेल और विल का यूज कर सकते हैं. सो पहले क्या था, पहले के जो ग्रामर रूल्स थे उसके अकॉर्डिंग शेल का यूज हम फर्स्ट पर्सन, मीन्स द फर्स्ट पर्सन क्या है हमारा, आई एंड वी. सो शेल का यूज हम ओनली आई और वी के साथ कर सकते थे. बट नाउ द ग्रामर रूल इज चेंजिंग चेंज्ड कि क्या है कि अब विल का यूज भी हम प्रोमिनेंटली किसके साथ कर सकते हैं, आई और वी के साथ भी कर सकते हैं. क्लियर? सो देख लीजिए शेल के यूज. सजेशन, अब कोई सजेशन देना है तो भी हम शेल का यूज करते हैं. राइट? अब सजेशन कैसा, शेल आई गेट अ पिज्जा फॉर डिनर टुनाइट, यानी हम कोई सजेशन कर रहे हैं दैट टाइम भी हम शेल का यूज कर सकते हैं with any person, means first person, second person or third person, किसी के साथ. offers और volunteering, कोई offer करते हैं हम किसी चीज को, उसके लिए उस time पे भी हम shall का use करते हैं. like the bag looks heavy, shall I carry it for you, means a polite, more polite situation होती है, that time we can use shall only. alright, ऐसा नहीं है कि हम will का use नहीं कर सकते, we can also use will instead of shall, but मोर पोलाइट ऑप्शन में या मोर करेक्ट आप कह सकते हो शेल का हम यूज कर सकते हैं. ऑलराइट, सो इंस्ट्रक्शन, आस्किंग फॉर और गिविंग, व्हाट शेल आई डू विद योर मेल व्हेन इट अराइव्स. ऑलराइट, कि जब तुम्हारा मेल मुझे मिल जाएगा, जब तुम्हारा मेल आ जाएगा तब मैं क्या करूँ. ऑलराइट, तो ये क्या होगा, हम इसमें शेल का यूज करेंगे फॉर इंस्ट्रक्शन. प्रोमिसेस, यू शेल बी द फर्स्ट पर्सन टू नो. कन्फर्मेशन स्टेटमेंट और फैक्ट के लिए भी हम शेल का यूज करेंगे. आई शेल मीट यू देयर एट 7. ओके, सो ये कन्फर्मेशन है. ये क्या यहाँ पे दिया जा रहा है, कन्फर्मेशन दिया जा रहा है. ऑलराइट, सो शेल, शेल द मॉडल वर्ब शेल इज नॉट यूज्ड मच नाउअडेज, इट मे स्टिल बी फाउंड इन फॉर्मल स्पीच एंड सम लीगल डॉक्यूमेंट. सो नाउअडेज शेल का इतना यूसेज नहीं है, बट इट कैन बी यूज इन अ फॉर्मल स्पीच और सम लीगल डॉक्यूमेंट्स के साथ आप शेल का यूज कर सकते हैं. राइट, सो जब आप बहुत मोर फॉर्मल होते हैं, मोर पोलाइट होते हैं, दैट टाइम यू कैन यूज दिस मोडल, दैट इज शेल. द मोस्ट कॉमन यूज ऑफ शेल इन एवरीडे इंग्लिश इज इन द क्वेश्चन दैट ऑफर और सजेस्ट, मीन्स जब आप कोई क्वेश्चन पुटअप करो या कोई ऑफर दो, दैट टाइम आप शेल का यूज कर सकते हैं इंस्टेड ऑफ विल. शेल आई, जो भी कुछ आप अगर पूछना चाहते हो या सजेशन देना चाहते हो तो शेल बी. ऑलराइट, तो ओरिजिनली शेल वाज यूज्ड इंस्टेड ऑफ विल इन फर्स्ट पर्सन,
विद आई और वी व्हेन टॉकिंग अबाउट द फ्यूचर. सो वैसे तो क्या होता है, जैसे मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया कि शेल का यूज इंस्टेड ऑफ विल हम कहाँ यूज करते हैं, विद द फर्स्ट पर्सन आई और वी के साथ, ओके, व्हेन टॉकिंग.